वीडियो के लिए बोल रहा हूँ अरे पार्टी No, we are the support staff for Dina. Where is Dina? Dinol? अर्चना मेरा सैलून है जुहू में और मैं इनके प्रोडक्ट्स काफ़ी साल से यूज़ कर रही हूँ आई एम एक्सट्रीमली हैप्पी आई एम वेयरिंग अ ब्लू स्काई कलर राइट नाउ एज वेल यस सिंस शी स्टार्टेड बेसिकली आई वॉज वन ऑफ द फर्स्ट वंस मैंने हमारे सैलून में इनका प्रोडक्ट यूज़ किया बहुत लॉन्ग वेयरिंग है फैंटास्टिक कलर्स हैं क्लाइंट्स बहुत हैप्पी हैं इससे और अब इन्होंने अकेडमी खोली है तो इनके पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है एंड दे विल टीच द टेक्नीशियंस टू अप्लाई देम इन द परफेक्ट मैनर कि ख़राब ना हो यू नो झंझट नहीं है कि बार बार पॉलिश ख़राब हो रही है So I'm really happy and congratulations, Dean. Well done. Thank you. And thank you for being part of our family since 3 years. Yes. And one of the first who believed that it's a good brand, it's a good It's a fantastic brand. Yes. So we are very happy to have a long journey with the best salons in India and with the good people. And everybody is our friends right now. And so... So basically, once you use this product, ek bar ye product hum use karte hain apne salons mein, we come back for more. Because it's absolutely worth every single penny. So Tina, there's a specialist also today here, which where the training has been going on. So please tell us what's happening today. What's special? So we're conducting a lot of demos and trainings all over India, and we want Blue Sky to be used in the perfect way. So we don't want complaints and we want happy clients, happy customers, of course. And if customers are happy and users are happy, the salon owners are happy, and so we are. So I was thinking that it's really important to educate and teach people how to use the product. And we opened this nail academy, and for that I invited my educator from Russia. She has 14 years experience. Her name is Marina Kaluzhna. She has her own academy for the 14 years and thousands of happy students. And she's the best of the best. She was a winner of 2012 championship in Russia. And she's a jury to numerous competitions. Wow. So for the 1 year, I tried to get her in India and she was occupied. So finally she said, yes, I'm coming. And we got so excited. And we invited all top nail technicians of Mumbai. Three coming from Hyderabad, two coming from Delhi, and from Pune, and they go back and they teach technician in the branches, in the big branches, how to use this product. Because academy has only 12 seats, and she doesn't want to take more than 12 to attend everybody in perfect way. But we will learn ourselves, and we will teach, and we will invite her more again. So today we're going to surprise her with this party, and welcome her to India. आप यहाँ कांग्रेचुलेशन आज आप पूरी सपोर्ट में हैं
देखो मेरी जो बीवी है वो बहुत हार्ड वर्किंग है और मैं किस्मत वाला हूँ जो वो इतना यानी एक अपना छोटा सा एम्पायर बनाती जा रही है. हनी कम वेलकम. एंड मुझे बड़ी खुशी है कि वो पूरे इंडिया को समझा रही है और सिखा रही है. मतलब नेल जेल्स में ये लेके आई थिंक मैक्सिमम इंडिया में इसने स्टार्ट किया 2-3 साल पहले और अब हमारा बच्चों को जब हम जॉब्स दिलाएंगे तो बड़ी खुशी होगी बिकॉज इट्स वेरी नाइस दैट पीपल लर्न एंड उनको जॉब मिले. अब वो प्लान है बहुत सारे बच्चों को सिखा के अलग अलग पार्लर्स में ऑल अक्रॉस द कंट्री जॉब मिले. यस दैट्स ट्रू. आपका कितना कंट्रीब्यूशन है, कितना सपोर्ट करते हैं, डिसीजंस में कितना हेल्प करता है डीना को? डीना मोस्टली डिसीजंस बड़ी हेड स्ट्रांग है, खुद ही लेती है. उसको सिर्फ मेरा यानी मैं उसका बैंक हूँ. जब चाहिए बैंक तो बोलती हेलो क्या हूँ और फिर वापस भी करती है. गुड वेरी गुड वेरी गुड. तो हस्बैंड एंड वाइफ जो होते हैं उनकी लाइफ की जो जर्नी है वो दोनों को एक साथ एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए एंड मैं इनको फुल सपोर्ट करता हूँ बिकॉज ये बहुत ही हार्ड वर्किंग और मेहनती है. अब मैं जा रहा हूँ having an exhibition stall in the professional beauty expo for the last 2 days and our nail educator is landing today, so we planned the opening for today actually, but I was not able to do everything, so my husband, he did everything. I've he done just, a lot. He just organized everything and I'm very thankful to you. We are having this lovely nail artist who's a champion from Russia coming. She's just landing now, now. In any time. She doesn't know what's going on here. Yeah, so she'll be surprised. And she will teach from tomorrow to all the top technicians who already know. Wo masters ke liye. Jab wo chale jayegi to uske beginners ke liye alag alag type ki classes chalengi. और ये लोग जब लोगों को जॉब दिलाएंगे लड़कियों को लड़कों को जो भी नेल्स का लवर हैं तो मुझे बड़ी खुशी होगी. यस वहाँ हमने मोस्टली जो लोग हमारे यूज़ करते हैं उन लोगों की फ़ोटोएँ लगाई हैं. ये सब लोग हमारे क्लाइंट्स हैं डीना के जो आते हैं, लेकिन हमारा मेन क्लाइंट्स तो पार्लर्स हैं पूरे अक्रॉस द कंट्री. हमारे डिस्ट्रीब्यूटर आए हुए हैं पंजाब के, वो लोग वो पंजाब में बेचते हैं. कोई लोग एवरीबॉडी इज हियर टू सपोर्ट अस एंड आवर क्लाइंट्स व्हेन दे कम वंस दे ऑलवेज कम टू अस, सो वी आर वेरी वेरी हैप्पी एंड लकी टू हैव सच फ्रेंड्स अराउंड एंड दे ऑल केम टू सपोर्ट अस एंड वी आर लुकिंग फॉर मोर. ऑल द बिगेस्ट पार्लर्स ऑफ मुंबई दे यूज अस ब्लू स्काई फ्रॉम JCB टू डिसांज टू अफिनिटी टू टिप्स एंड टोस्ट टू व्हाट ऑल नो सो मेनी. I can't name all, they'll be upset. But we, nail couture, yes, blah, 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 I can't keep yes, on going. Yes, but what happened now with this venture, the academy, the nail academy, we will teach on Blue Sky how to use it right way. Yeah. And use it right way, make everyone happy. Yes, the whole of India happy, yeah, that's the plan. Yeah. We've got from Jammu, we welcome, till, we welcome south, everybody. Yeah, all parlors everywhere. Badhate jayenge. Thank you. Thanks. फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रेचुलेशन टू डीना एंड बिंदु, दिस इज़ रियली फैंटास्टिक एंड आई एम सो हैप्पी. मैं इतने मतलब अपने आप को इतना ध्यान नहीं देती और इतने बार नेल्स नहीं करती हूँ, बट डीना ऑलवेज कीप्स फोर्सिंग मी बिकॉज शी इज़ गॉट ग्रेट प्रोडक्ट्स. और जिस भी सैलून में मैं जाती हूँ और मैं ब्लू स्काई का प्रोडक्ट देखती हूँ मैं उसको मैसेज करती हूँ डीना योर प्रोडक्ट इज़ हियर एंड इट जस्ट मेक्स मी सो हैप्पी दैट शी इज़ डूइंग सो वेल एंड आई विश हर ऑल द सक्सेस ऑलवेज. Thank you. Good luck. What are we doing now? Ready? Kare? Ready? हाँ जी रोलिंग. संभावना जी पिछले 3 साल से आप इनकी क्लाइंट है और अभी देखा भी हमने तो यहाँ पर आई हुई है, कैसा मतलब क्या कहना चाहिए? मैं बहुत टाइम से आ रही हूँ यहाँ पे और
आई थिंक वैसे तो एक नेल्स कराने में आपको एवरी 15 डेज एक एक्सटेंशन की ज़रूरत होती है, रीफिल की ज़रूरत पड़ती है आपको नेल्स में. बट मैंने देखा है जब से मैं यहाँ पे आ रही हूँ मुझे ऑलमोस्ट एक महीना हो जाता है और मैं एक महीने के बाद आती हूँ. सो दैट इज़ अ वेरी गुड थिंग कि आपके यू नो ये टाइम ड्यूरेशन जो है वो एक लंबा है इनका. तो जो इनका काम है डेफिनेटली वो बहुत अच्छा है. इसीलिए ये रीज़न नहीं है कि मैं सिर्फ डीना और विंदु की दोस्त हूँ इसलिए मैं यहाँ पे आती हूँ. यहाँ आने के बाद वो पहली बार आप दोस्ती में आ जाते हो, लेकिन जब आप सेकंड थर्ड टाइम एंड 100th टाइम आते हो दैट मीन्स द वर्क इज़ रियली गुड. तो मैं इसलिए यहाँ पे आती हूँ कि दे आर वेरी गुड एंड ऑल द स्टाफ ऑल द वर्कर्स हियर. आप यहाँ सब लड़कियों को देखो दे आर सुपर गुड फैंटास्टिक दे आर. नेल्स के कलर के बारे में जैसे आप बता रहे थे कि आप बहुत कंफ्यूज हो जाती हैं, तो उसके बारे में कंफ्यूज का बाप हो जाती हूँ मैं, क्योंकि मैं आती हूँ और इतने सारे ऑप्शंस इतने हो ना तो समझ आता है. इतने होते हैं फिर और भी इतने होते हैं फिर वो खत्म होते हैं फिर और भी उतने होते हैं. तो एज अ यू नो लड़कियाँ डिसाइड ही नहीं कर पाती हैं, इतना आपको इतने सारे ऑप्शंस रख देते हैं ये लोग कि मुझे समझ नहीं आता कि मैं क्या सेलेक्ट करूँ और क्या नहीं करूँ. एंड एवरी टाइम आई गो विद डिफरेंट कलर्स और मेरा दिल करता है कि हर नेल पे अलग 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 कलर और कलर्स खत्म नहीं होंगे. आपको जितने चाहिए वो मिल, मतलब आपकी सोच जहाँ पे खत्म होती है ना 650 मंथ्स के लिए. सो आपकी सोच जहाँ पर खत्म होती है ब्लू स्काई की वहाँ से शुरू होती है. आपसे पूछना चाहूंगी जब संभावना कंफ्यूज होती है तो फिर आप उनको कैसे लेंगे? ये मेरा नेल मास्टर साशी है. तो साशी एंड संभावना दे हैव देयर ओन डायलॉग. वो हमारे वो होता है नहीं लगा. तो फाइनली क्या आता है, क्या सडनली पीछे से विंदु आता है एक ने पूरा वो लेके सैमी ट्राई दिस और उसमें से फाइनल में मैं रोज हर 2-3 महीने में कुछ नवा आता है. तो सैमी को भी ऐसे लगे हैं. Actually, we get Sambhavna, she likes nice, and it's if it's festive occasion, like now it was Ganpati, she said, Dina, my Ganpati, yeah. I wanted a little, you know, yes, that dark color, nice, festival color. So it's according to the festivals also, according to her mood also. And but she's... And we made a deal strong. Yes or no? Yes, yes, 100%. Dekho na. Yes. Dekho, strong ho gaye, pehle tootte hai, tega chance hota, ab nahi hota. नहीं लेकिन ये है कि फेस्टिवल्स के हिसाब से लड़कियां चेंज करना चाहती हैं. एवरी नाउ एंड देन यू नो आप फेड अप हो जाती हो एक कलर से. तो अभी जैसे नवरात्रि आएगा, आई हैव माय शूज़. तो अभी कल परसों में, आज तो ये नया खुला है, तो अभी कल परसों में विल डिसाइड ऑन सम अदर कलर और मैं आऊँगी और वो नवरात्रि के हिसाब से आई चूज सम अलग कलर एंड वो वाले कराऊँगी मैं. आप ब्लॉगिंग के बारे में बता रही थी कि आप ब्लू स्काई को कितना लाइक अपने ब्लॉग पे प्रमोट करती हैं. अरे मेरे ब्लॉग पे ब्लू स्काई हिट है, बहुत बड़ा हिट है, मतलब मैं मुझे वी गेट क्लाइंट्स एंड कस्टमर्स कॉलिंग व्हिच कलर संभावना पुट ऑन हर नेल्स यू वांट द सेम वन सो दे ऑल वाचिंग मेरे मैंने इनफैक्ट एक ही व्लॉग बनाया था एंड मैं उसमें इनफैक्ट आज भी मैं सोच रही थी कि मैं व्लॉग बनाऊं लेकिन बिकॉज आज मैं कहीं और से ट्रैवल करके आ रही हूँ तो मैं बना नहीं पाई. बट हाउ आई विश कि मैं आज भी वो कर पाती. बट कोई बात नहीं, मेरे चैनल के जरिए बाद में आ सकता है, आप लोगों के चैनल के जरिए पहले लोगों को पता चलना चाहिए दैट दे हैव टू कम टू ब्लू स्काई. नाउ वी हैव अ सरप्राइज फॉर यू. क्या सरप्राइज? वन तुम्हारी जिम की वाट लगती है? नहीं नहीं चलो. कैसे चलो? ब्लू स्काई लेना.
क्योंकि उसी के लिए आए हम। देखिए देखिए, मैं तो एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि आप यहाँ ज़रूर आइएगा। जैसे आपके चश्मे का फ्रेम का कलर है, इनके पास इस कलर की भी नेल पेंट मिल जाएगी, तो प्लीज़ ब्लू स्काई ज़रूर आइएगा। आई थिंक मैं तो बहुत हैप्पी हूँ, बिकॉज कोई सैलून से एकेडमी खोलना इज़ अ वेरी गुड थिंग। अगर आपका सैलून इतना अच्छा वर्क करता है तभी एकेडमी खोलता है कोई, और इनका सैलून डेफिनेटली बहुत अच्छा था, बिकॉज मुझे एक साल हो गया इधर आते हुए, और एक साल में मैंने तो कोई सैलून स्विच नहीं किया। इसलिए नहीं क्योंकि बिंदु दारा सिंह का है या डीना मैम का है, मैंने इसलिए नहीं किया बिकॉज यहाँ की क्वालिटी और यहाँ की जो वैरायटीज़ है वो इतनी डिफरेंट है कि मुझे और कहीं नहीं मिलती। इनफैक्ट दूसरे सैलून में जाती हूँ तो वो ज़रूर पूछते कि ये आपने कहाँ से कराया, या फिर ऐसे कैसे हो सकता है। दिस इज़ हैपेंड विद मी 2-3 times। सो आई थिंक दे हैव गॉट डिफरेंट टाइप ऑफ नेल पेंट्स, और सिर्फ नेल पेंट्स ही नहीं, दे अप्लाई सम रिच फिलर बेस जो आपकी नेचुरल नेल्स को स्ट्रॉन्ग करता है, विच इज़ वेरी गुड फॉर योर नेल्स। सो आप कुछ टेम्परेरी नहीं कराते हो, अब जो भी कराते हो उसमें आपको फ़ायदा होता है। तो दैट इज़ द मेन रीज़न आई कम हेयर ऑलवेज, आई थिंक इसीलिए सब लोग यहाँ पे आते हैं। देखो मेरे आने का रीज़न तो बहुत अलग है। मैं इसलिए आता हूँ यहाँ पे क्योंकि अगर ये नेल पेंट करा रही हैं तो इतनी देर में बोर हो जाऊँगा, इसलिए बिंदु सर यहाँ पे हैं तो उनसे बातें हो जाती हैं और एक्सपीरियंस उनका सीखने को बहुत कुछ मिलता है उनसे, तो मेरे को तो मुझे इसलिए पसंद है। मैं तो नेल पेंट लगाता नहीं हूँ। अरे हमेशा हमेशा, देखो ये बॉयज़ नेल पेंट लगाते नहीं हैं, पर अगर बॉयज़ ना चाहें तो लड़कियां भी नेल पेंट नहीं लगाएंगी ना, दिखाएंगी किसको, हमारे लिए तो लगा रही हैं। नहीं, ये मेरे साथ मोस्टली आते हैं इधर, सो बता के डिस्कस करके बिंदु जी और पुनीश निकल जाते हैं अपने मज़े करने के लिए, देन मैं उधर बैठती हूँ। आप ये देख सकते हो ये नेल्स आई थिंक मैंने 2-3 weeks पहले कराए थे, बट दे आर लुकिंग एज फ्रेश कि मैंने आज ही कराए हूँ। सो दैट्स द ब्यूटी, दैट्स द ब्यूटी, एंड कम कम खर्चे में ज़्यादा काम। सो अगर कोई एक महीने तक आपकी नेल पेंट चल जाए, अनलेस यू वांट टू चेंज द कलर, जो बेसिकली जो वर्किंग वुमेन होती हैं या जिनको टाइम नहीं मिलता है उनकी अगर नेल पेंट ऐसे चल जाए तो और क्या चाहिए, बिकॉज नॉर्मल नेल पेंट तो मुझे पता है तीसरे दिन ही उतर जाती है। ज़्यादातर कौन से कलर पसंद करती है, तो हर कोई एक एक कौन से कलर होता है? हाँ, इनके हैं ना, इनके फेवरेट हैं पिंक है, इनको पिंक पसंद है, इनको ब्लू पसंद है। हाँ, ब्लू मुझे पसंद है इसलिए मैंने इस बार ब्लू। नहीं यार, मैं तो जिम के कपड़ों में हूँ। बहुत सारे कलर्स हैं एक्चुअली, जो फेवरेट कलर होंगे भी ना वो इधर आके फेवरेट नहीं रहते, बिकॉज इनके पास और उससे ज़्यादा वैरायटी होती है, तो मैं चेंज, आई कीप ऑन चेंजिंग। अगर कोई टिप्स दीना जी ने कुछ दिया होगा तो ऐसे क्या खास बात है जो मतलब एक स्पेशलिटी हमेशा एक होती है? स्पेशलिटी उनकी यही है कि मैंने आपको जैसे बताया, अगर आप कहीं भी और कराते हो या मैंने जहाँ तक कहीं भी और कराया है, दे डोंट अप्लाई द रिच फिलर बेस, क्योंकि रिच फिलर बेस जो है कि आपके नेचुरल नेल्स को स्ट्रॉन्ग करता है। और जब मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे आई थी, माय नेल्स वो वेरी ब्रिटल, वो आप हाथ से भी हटा सकते हो, इतने सॉफ्ट थे। टुडे दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग बिकॉज ओवर द टाइम वो बार बार लगा लगा के दे हैव बिकम स्ट्रॉन्ग नेचुरली। तो अगर मैं ये नेल पेंट हटा भी दूँ तो भी वो स्ट्रॉन्ग हैं। सो दिस इज़ द मेजर डिफरेंस, और यही डीना ने मुझे एक एडवाइस करी थी जब मैं फर्स्ट टाइम आई थी। सो आई थिंक यार दिस इज़ द बेस्ट पार्ट। लास्टली, अगर आप लोगों से बिग बॉस के बारे में बात करें तो फिर ऐसी कौन सी खास बात है बिग बॉस में इस सीज़न में जो आप दोनों को पसंद आ रही है? जोड़ी कॉन्सेप्ट है और हम जोड़ी थे इसलिए। देखो मुझे तो एक ख़ास बात है बिग बॉस में जो बहुत पसंद आ रही है, वो सलमान खान है। वो ख़ास व्यक्ति मेरे दिल के बहुत ख़ास हैं और मुझे बहुत पसंद आ रहे हैं हमेशा की तरह। एंड बाकी तो कंटेस्टेंट में देखिए कोई ख़ास तो मुझे पता नहीं, पर डेफिनेटली नेहा पेन से बहुत अच्छा खेल रही हैं, एंड श्रीशांत भी बेटर होते जा रहे हैं। आई थिंक श्रीशांत मिसअंडरस्टूड हो रहे थे पहले, लेकिन अभी एक दो के एपिसोड्स में देख के ऐसे लग रहा है कि इज़ अ वेरी स्वीट पर्सन, और वो कहना कुछ और चाहते हैं, वो इंटरप्रेटेड कुछ और हो जाता है, उनके मन में कुछ और होता है, लोगों को दिखता कुछ और है, जो शायद लास्ट के 2-3 एपिसोड में मुझे समझ आया टास्क वाले में। एक उनका लैंग्वेज का भी प्रॉब्लम है, लैंग्वेज का भी इशू, तो इसलिए लोग उनको थोड़ा ना गलत समझ लेते हैं। हिंदी इतनी क्लियर नहीं है तो ऐसे लगता है कि वो कुछ और बोल रहे हैं,
बट मुझे वो लास्ट टास्क देख के ऐसे लगा कि जो किसी और के कपड़ों के लिए इतना बुरा सोच सकते हैं वो खुद कैसे कैसे टास्क कराएगा. सो आई फाउंड हिम स्वीट. हाँ सुशांत अच्छे होते हैं. वाइल्ड का एंट्री में जाने का दोबारा मौका मिले तो आप ऐसे कौन सी जोड़ी या किसी एक पर्सन को कंसल्ट करना चाहेंगे कि इस तरह से खेले इस तरह से ना खेले? देखो मैं तो सबको ही कंसल्ट करना वो काउंसिल करना चाहूँगा क्योंकि मैं उस घर में रह चुका हूँ और फाइनलिस्ट रहा हूँ मैं, तो मेरे पास बहुत कुछ है उन्हें देने के लिए. और डेफिनेटली वो घर इट्स अ मैड हाउस, ये तो बात पक्की है. वो घर आपको वो करा देता है जो आप सोच भी नहीं सकते. देखो घर छोड़ के जाना, तो ये धमकी तो हम अपने माँ बाप को बचपन से ही दे रहे हैं, शायद आपने भी दी होगी किसी भी चीज़ से नाराज हो के अरे मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ, पर सच में थोड़ी घर छोड़ के चले जाता है कोई. तो वैसे ही श्रीशांत हैं, तो उनका नाम ही श्री, जरा शांत रहें श्रीशांत. बट ही इज अ स्वीट पर्सन, सो सबको टाइम लगता है उस घर में एडजस्ट होने में. सो लेकिन आई थिंक अब वो एडजस्ट हो चुके हैं काफी हद तक. एंड यू नेवर नो, श्रीशांत विनर बन के निकला है. हो सकता है, कभी कभी तो लगता है मुझे ये बात. यस, कल रात को ही बंदगी मुझसे कह रही थी हो सकता है पुनीत श्रीशांत गेम जीत जाए. आई सेड यस व्हाई नॉट, जीतेंगे तो अच्छी बात है, डिजर्विंग है, जीतने चाहिए. लास्टली आप दीना जी को कोई विशेष अपनी तरफ से कुछ कहना चाहेंगे? मैं उन्हें ऑल द बेस्ट बोलना चाहूँगी और कंग्रेचुलेट करना चाहूँगी उनकी एकेडमी पे. आई विश कि वो ऐसी एकेडमी हर स्टेट में खोले जहाँ पे भी उन्होंने अपने ब्लू स्काई सैलॉन्स खोले. मैं उनको ये कहना चाहूँगा कि लड़कियों को खूबसूरत बनाती रहिए जैसे आप बना रही हैं. जितनी खूबसूरत ये महिलाएँ दिखेंगी उतना हमारा मन लगा रहेगा. एंड थैंक यू वेरी मच.